बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो इस बाइक की ये आवाज़ सुने। जैसे ही इस बाइक का क्लच प्रेस करते हैं इंजन की आवाज़ चेंज हो जाती है, इंजन में शूकर की आवाज़ आती है। ज़रा गौर से सुने आप। अभी ये शुरुआत है इस आवाज़ की। जैसे जैसे ये बाइक और चलेगी ये आवाज़ मज़ीद बढ़ जाएगी और ज़्यादा बढ़ने से इसका नुकसान भी काफ़ी सारा हो सकता है। बेसिकली ये आवाज़ जो है क्लच बैरिंग की है। इंजन के अंदर एक छोटा सा बैरिंग होता है, जैसे ही हम क्लच प्रेस करते हैं सारा लोड जो है उस बैरिंग पे आता है। उस बैरिंग ने आगे क्लच बक्से को मैनेज करना होता है और जब उस बैरिंग के अंदर फ्री प्ले ज़्यादा आ जाए तब इस तरह की आवाज़ जो है वो आना शुरू हो जाती है। अब वो बैरिंग छोटा होता है, जब उसके अंदर फ्री प्ले ज़्यादा आ जाए तब आवाज़ आती है और खुदा ना खास्ता अगर वो टूट जाए तो इंजन में काफ़ी सारा नुकसान होता है। तो अब इस बैरिंग को रिप्लेस कैसे करना है, चलिए आपको बताते हैं। उसके लिए अब हमें इस इंजन से ऑयल भी निकालना है और ये साइड जो है मुकम्मल तौर पे हमने खोल लेनी है। अब ये साइड कवर खुल चुका है। बैरिंग आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगा, ये इसका बैरिंग होता है क्लच बक्से वाला। अब ये वाला बैरिंग है। अब इस बैरिंग के अंदर अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर ये जो फ्री प्ले है ये बहुत ज़्यादा हो जाती है और जब ज़्यादा हो जाती है तो तब क्या होता है, ये जो अंदर वाली कोन होती है, लिफ्टर ने जो प्रेशर डालना है इस कोन के अंदर डालना। अब इस कोन में जब प्रेशर डलेगा और इसके अंदर प्ले भी होगी तो इसके अंदर जो गोलियाँ होती हैं ये आउट चलती हैं। जब ये गोलियाँ आउट चलती हैं तो ये आवाज़ पैदा होती है और इसी सूरत में गोलियाँ जो हैं वो निकल भी सकती हैं, जिससे क्या होगा, ये गोलियाँ इंजन के किसी भी पार्ट को डैमेज कर सकती हैं। तो लिहाजा जब भी इस तरह की आवाज़ आपकी बाइक में आना शुरू हो तो इसको उसी वक्त चेंज करवा लेना ज़्यादा बेस्ट है। ये ना हो कि आप वेट करें, अभी कुछ टाइम चल रहा है चलने दें, तो उससे आपका काफ़ी सारा नुकसान हो सकता है। अब इसमें बैरिंग किस नंबर का डलता है, ज़्यादातर चाइना बाइक में 6001 या 6000 नंबर का बैरिंग डलता है, लेकिन इसमें 6000 नंबर का बैरिंग है। क्रॉन लिफान कंपनी का 6000 नंबर का बैरिंग हम डाल रहे हैं और इसमें बैरिंग फिट करने के लिए आपने हमेशा बैरिंग की सीलें जो हैं वो निकालनी है। यानी आप यूँ कह लें कि इंजन के अंदर बैरिंग जो भी चले उस बैरिंग की दोनों साइडों की सीलें जो हैं वो आपने निकाल देनी है। क्रॉन लिफान कंपनी के बैरिंग की क्वालिटी जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त होती है। इंजन के अंदर आप इसको फिट कर सकते हैं। बैरिंग की सील निकालते हुए एक चीज़ का ख्याल रखना है कि ये जो आप जिस स्पोक के साथ सील निकाल रहे हो वो स्पोक अंदर गोली के साथ अटैच ना हो, टच ना हो। अगर गोली के साथ टच होगी तो बैरिंग जो है वो प्रॉब्लम भी कर सकता है। ये आपने एहतियात रखनी है। उसके बाद बैरिंग को आपने फ़िट कर देना है। अब इस बैरिंग को हम यहाँ पे ऐसे फ़िट कर देंगे। बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बैरिंग फ़िट हो चुका है। ये इसकी गोली स्प्रिंग बोलते हैं, ये आपने लगा देना है। और जब कभी भी आपने साइड खोलनी है ऑयल पम्प वाली जाली आपने ज़रूर चेक कर लेनी है। अक्सर औक़ात बाइक्स की वो बंद होती है, इसको आपने ज़रूर साफ़ कर लेना है। जब कभी भी आपने क्लच साइड खोल के दोबारा से फ़िट करनी है तो उसका जैन आपने ज़रूर रिप्लेस कर देना है।
अभी बाइक को स्टार्ट करते हैं और आपको अब की आवाज़ भी चेक करवाते हैं। अब क्लच प्रेस करने से आवाज़ जो है इंजन की वो चेंज नहीं हो रही, इंजन बिल्कुल स्मूथ हो गया है, यानी कि जो आवाज़ और जिस मकसद के लिए हमने खोला था वो मकसद ठीक हो चुका है। इंजन में इसके अलावा टाइमिंग चैन वगैरह भी आवाज़ कर रही है, उसका शोर भी है, लेकिन क्लच की आवाज़ जो थी वो अब बिल्कुल ठीक हो गई है। क्लच प्रेस करने से इंजन की जो आवाज़ तब्दील हो रही थी वो अब ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।